हेलो दोस्तों, हम इस वीडियो में आपको होंडा ड्रीम के बारे में बताएंगे। जब होंडा ड्रीम का पिस्टन सीज हो जाता है, कैसे आप इंजन को खोल सकते हो और इसको रिपेयर कर सकते हो। रिंग वगैरह कैसे डालने हैं पिस्टन में, वो भी इसमें बताएंगे। सब नॉलेज आपको मिलेगी। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें और सब्सक्राइब और शेयर शुरू करें।
We'll be right back.